Hello students, how are you all? I hope all of you will be fine at home. So in this video, I will discuss here chapter number 11, conic sections. And this will be totally based on the basic theory of this chapter. So in mathematics, a conic section, or we can say just conic, is a curve obtained by intersecting a cone, more precisely a right conical surface with a plane. And in analytic geometry, a conic may be defined as a plane algebraic curve of degree 2. It can be defined as the locus of points whose distances are in a fixed ratio to some points, which is called focus, and some line called a directrix that we will discuss in detail figure wise. So let's talk about here conic. So the three conic sections that are created when a double cone is intersected with the plane. जब हम डबल कॉन यूज कर रहे हैं और उसको इंटरसेक्ट कर रहे हैं प्लेन के साथ, सो इन द फर्स्ट सेक्शन यू कैन सी हियर वी आर गेटिंग अ फिगर व्हिच इज नोन एज पैराबोला. दिस इज द फिगर व्हिच यू कैन सी वी हैव हियर इन द स्काई ब्लू कलर इज व्हाट पैराबोला. दिस इज द फॉर्मेट, दिस इज द फॉर्मेशन ऑफ पैराबोला वी हैव इन द फर्स्ट फिगर. नाउ लेट्स टॉक अबाउट द सेकेंड फिगर. इन द सेकेंड फिगर, when a double cone is intersected with a plane, and here you can see on the bottom part it is dividing into what, in the circular part, and on the top section you can see here we got ellipse form, right? Here we got the formation of ellipse. And the third case, when two cones is intersected with a plane, then you can see here on the top and bottom here it is divided into a hyperbola, right? It is divided into hyperbola. These details, these three figures I will discuss in details. So first let's talk about circle. This is the equation of circle which we have on the top, x square plus y square is equal to a square. So a circle is a simple shape of Euclidean geometry consisting of the set of points in a plane that are a given distance from a given point, and the center, the distance between any of the points and the center is called the radius, right? So here in the circle you can see this particular dot you can see we have here as a center, and from the center when we are going to connect it to the any point on the circle, it will be considered as a radius, right? So all these are the basic terms, as you all are aware from the segment, sector, arc, chord, right? All these terms should you know that. So basically, if I will talk about the conic section, you should have to remember this equation, x square plus y square is equal to a square. It is the equation of circle. Now let's talk about the next figure, parabola. As I told you, when two cones are intersected with a plane, right, then here we got one more figure, which is parabola, right? This is the formation of parabola we have on the top. So let's talk about now parabola. अब हमने यहाँ पर parabola को separately दिखाया है, ठीक है? इस parabola को आप देखेंगे हमारे पास ये upper part में बना हुआ है, Cartesian plane में ये upper part में है. Here locus of all points whose distance from a fixed point is equal to the distance from a fixed line, and the fixed point is called focus, and fixed line is called a directrix. तो आप यहाँ पर एक चीज notice कीजिए, हम यहाँ पर जो locus की बात कर रहे हैं वो क्या है? Locus of all points whose distance from a fixed point, suppose on this parabola we have here this fixed point, right? And from this fixed point distance will be equal, right, to whom? To the distance from a fixed line, and the fixed line, fixed point is called focus. Jo fixed point hai usko kya kaha jata hai? Focus kaha jata hai. This is the fixed point, and the fixed line is called here a directrix. This is the fixed line, is known as directrix. अगर यहाँ पर सिंपल वर्ड्स में बात की जाए तो पैराबोला क्या होता है? पैराबोला इज द सेट ऑफ ऑल पॉइंट्स इन अ प्लेन दैट आर इक्विडिस्टेंट फ्रॉम अ फिक्स्ड लाइन एंड फिक्स्ड पॉइंट, राइट? दिस फिक्स्ड पॉइंट, दिस सेंटर, दिस पॉइंट यू कैन सी हियर इन द पैराबोला is known as focus, right? Focus or locus, both are same. And this fixed line which you can see here is directrix, that I will discuss in deep.
लेट्स टॉक अबाउट नाउ इक्वेशन ऑफ पैराबोला. जिस तरह से हमारे पास इक्वेशन ऑफ सर्कल था उसी तरह से हमारे पास इक्वेशन ऑफ पैराबोला है, विच इज वाई स्क्वायर इज इक्वल टू 4px एंड एक्सिस ऑफ पैराबोला. व्हेन वी हैव इक्वेशन ऑफ पैराबोला वाई स्क्वायर इज इक्वल टू 4px, इन दिस केस एक्सिस विल बी एक्स एंड वर्टेक्स विल बी 0,0 एंड फोकस विल बी p,0. एज दिस इक्वेशन वी हैव हियर एक्सिस ऑफ पैराबोला इज एक्स एक्सिस, और एक्स एक्सिस पे जो पॉइंट होता है फिक्स पॉइंट वो होता है x,0. जैसे कि हम यहाँ पर पॉइंट ले रहे हैं p, तो इसीलिए हमने यहाँ पर फोकस में लिया है p. जैसे कि a, अगर जैसे हम a लेते हैं यहाँ पर a,0 अगर हमारा फोकस है तो इक्वेशन हो जाएगी हमारी y square is equal to 4ax. And directrix will be here, जो fixed line, fixed हमारी line थी, वो हो जाएगी x is equal to minus p. So, parabola is the set of all points in a plane, as I told you. Parabola क्या होता है? Set होता है उन सभी points का जो कि हमारे plane में present होते हैं. Such that each point in the set is equidistant from a line called directrix. So that जो ये directrix है यहाँ पर, उससे जितने भी points हैं उसका जो distance है वो equal होता है. Okay? So here fixed point we have considered and this fixed point is focus. Right? तो ये क्या है? This is we have here at equal distance. Right? Equal distance का मतलब क्या हुआ? हो गया उसको हम एक word use कर सकते हैं उसके लिए equidistant. Right? So each point in the set is equidistant from a line which is called directrix and a fixed point called focus. So why is the focus so important? मैं बार बार यहाँ पर एक ही चीज बोल रही हूँ कि focus, focus, fixed point जो है वो focus है. लेकिन जो focus है वो important क्यों है? वो जानना जरूरी है. जैसे कि हमारे घर में dish लगा होता है, राइट? तो जो डिश का भी, वो डिश का जो फॉर्मेशन होता है वो एक तरह से पैराबोला का फॉर्म में होता है. एंड दैट डिश आल्सो हैज अ फोकस पॉइंट. ओके, सो लेट्स टॉक अबाउट व्हाई इट्स इंपॉर्टेंट. द फोकस ऑफ द पैराबोला इन प्रोजेक्टाइल मोशन इज द पॉइंट ऑफ मैक्सिमम एनर्जी and the point at which the projectile begin to fall under gravity instead of acceleration. After the focus of the parabola, the acceleration component of the equation is given as negative value, right? So if I will talk about here, projection velocity magnitude, it will be inclined at with the given direction, right? So why make things tougher when there is an easier way? The reason is, while learning projectile motion, why are we not interested in the actual path which is followed by the parabola? That you should have to figure out, right? हालांकि वो साइंस का पार्ट है लेकिन उसमें अभी हम नहीं जा रहे हैं. हमें थोड़ा सा लिमिटेड पार्ट करना है, मैथ्स के अकॉर्डिंग ही यहाँ पर डील करना है. दैट बट यू शुड ऑल्सो फिगर आउट इन द रियल लाइफ वट इज द रोल ऑफ पैराबोला वी हैव. सो लेट्स टॉक अबाउट नाउ इक्वेशन ऑफ पैराबोला. The standard form of a parabola that opens to the right and has a vertex at 0,0 is y square is equal to 4px. As you can see in this picture, in the slide we have on the x, on the side of x axis we have a parabola जो कि right side open है, ठीक है, और जो close है वो है origin पर. Origin पर close, origin पर इसका जो center point पड़ रहा है, that will be considered as a vertex, right? So vertex point will be here 0,0. So a standard form will be considered here as a y square is equal to 4px. So as I told you about here, vertex of parabola will be here 0,0. Now let's talk about focus. Parabola that opens to the right has a vertex at 0,0. Origin पर उसका vertex होगा और उसकी कुछ characteristic होंगी. P is the distance from the vertex of the parabola to the focus or directrix, and this makes the coordinates of the focus p,0. जो हमारा parabola open होगा right side में, उसका focus होगा p,0, क्योंकि वो parabola है x-axis पर, और x-axis पर जो point होता है वो होता है a,0. As we are taking here P distance from the vertex, so here point will be, fixed point will be focus, and point will be here of focus p,0. This makes the equation of the directrix, which is x is equal to minus p. And the this also makes the axis of symmetry x axis, and here it will be y is equal to 0.
Now let's talk about parabola which we have, जहां पर पैराबोला ओपन हो रहा है लेफ्ट साइड में. अगर पैराबोला लेफ्ट साइड में ओपन हो रहा है तो इस केस के अंदर क्या चेंजेस आएंगे वो चीज नोटिस कीजिए. वर्टेक्स सेम रहेगा, उसमें कोई चेंज नहीं आएगा क्योंकि वर्टेक्स जो ओपन हो रहा है वो लेफ्ट साइड हो रहा है. तो यहाँ पर जो पॉइंट फिक्स पॉइंट होगा डेफिनेटली हेयर जो डिस्टेंस होगा वर्टेक्स से वो नेगेटिव होगा, माइनस ए होगा, राइट. सो हेयर फोकस विल बी माइनस ए कोमा जीरो, राइट. And equation will be y square is equal to minus 4px. Now let's talk about condition of it, properties. अगर हमारा parabola left side खुलता है तो उसकी properties क्या हैं? P is the distance from the vertex of the parabola to the focus or directrix, and this makes the coordinate of the focus minus p comma 0. And direct equation of directrix will be here, x is equal to p, and this makes the axis of symmetry. Which will be x-axis. It means y is equal to zero. Now let's talk about the standard form of parabola that open up. अगर पैराबोला हमारा ऊपर की तरफ ओपन होता है उस केस में क्या होगा? ऑब्वियसली बात है वर्टेक्स चेंज नहीं होने वाला. एज यू कैन सी हियर वर्टेक्स विल नॉट बी चेंज, वर्टेक्स विल बी एट द ओरिजिन, सो इट विल बी 0.0. लेकिन यहां पर आप एक चीज नोटिस कीजिए, क्योंकि यहां पर ये अपसाइड y एक्सिस पर बन रहा है तो ऑब्वियसली बात है यहां पर पॉइंट भी डिफरेंट होगा. जो फोकस होगा वो क्या होगा? 0.b. अगर p की फॉर्म में बात करें तो हमारे पास फोकस होगा 0.p, राइट. लेकिन अगर यहाँ पर स्टैंडर्ड फॉर्म की बात करें, क्योंकि यहाँ पर y स्क्वायर पर यहाँ पर एक्सिस क्या है? y एक्सिस. सो इट विल बी इक्वेशन विल बी हियर x स्क्वायर इज इक्वल टू 4py. नाउ लेट्स टॉक अबाउट द अदर थिंग्स. वर्टेक्स विल बी इन दिस केस 0.0 एंड p इज द डिस्टेंस फ्रॉम द वर्टेक्स ऑफ द पैराबोला टू द फोकस और डायरेक्ट्रिक्स. दिस मेक्स द कोऑर्डिनेट ऑफ द फोकस 0.p, क्योंकि y एक्सिस पे जो फिक्स पॉइंट होता है, कोई भी पॉइंट होता है इवन, उसकी जो कोऑर्डिनेट होते हैं वो होते हैं 0.b. अगर हम p डिस्टेंस ले रहे हैं तो डेफिनेटली फोकस विल बी हियर 0.p. और इक्वेशन की बात करें, क्योंकि यहां पर अपर साइड में जा रहा है और हमारे पास पॉजिटिव डिस्टेंस है तो अपोजिट होता है डायरेक्ट्रिक्स के अंदर, सो इट विल बी y इज इक्वल टू माइनस p. If I will talk about here symmetry, as parabola we have here formed on the y-axis, so symmetry will be y-axis. Or y-axis pe kya hota hai? X is equal to 0. Now let's talk about the parabola which opens down and has a vertex 0.0. अब पैराबोला की बात करते हैं जो कि नीचे की तरफ ओपन होता है. नीचे की तरफ बेशक ओपन हो रहा है लेकिन उसका जो वर्टेक्स है वो हमेशा, अभी भी देखेंगे मैक्सिमम चारों केसेस में हमारे पास जो वर्टेक्स है वो सेम है 0.0. जो चेंज हो रहा है वो चेंज हो रहा है यहाँ पर फोकस और इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिक्स, राइट. दो चीजें चेंज हो रही है और वो दोनों चीजें डिपेंड करती है हमारे डिस्टेंस पर. क्या डिस्टेंस है हमारा? ओके, ऑब्वियसली बात है डायरेक्ट्रिक्स जो बनेगी वो अपोजिट में बनेगी, सो डेफिनेटली इट विल बी नेगेटिव इफ फोकस इज पॉजिटिव. So now in this case you can see here focus will be here negative 0.-b. अगर p की terms में बात करें, अगर p distance है vertex से किसी fixed point तक, उस case में हमारा focus क्या हो जाएगा? 0.-b. As equation standard equation we have here of parabola when open down opens down and has a vertex 0.0, equation will be x square is equal to minus 4py. हालांकि आपके सिलेबस में ज्यादा डिटेल में नहीं दिया गया है, हार्डली वी हैव 4-5 क्वेश्चंस बेस्ड ऑन पैराबोला, राइट. बट वी हैव टू फिगर आउट हियर ऑल द थिंग्स. एक्सरसाइज को स्टार्ट करने से पहले ये सारी चीजें मैं फिर से थोड़ा सा पॉइंट लूंगी जब एक्सरसाइज हम स्टार्ट करेंगे, लेकिन अभी आपको बेसिक चीजें जानना जरूरी है. So the parabola that opens down and has a vertex of 0.0 has some following characteristic. First is when p is a distance from the vertex of the parabola to the focus or directrix, it will make coordinate of the focus 0.-p, जो कि मैंने आपको बताया था. अगर यहाँ पर focus आपका point जो है, distance आपका negative है, तो directrix opposite होगी. ये चीज़ आपको दिमाग में रखनी है बस. So here directrix will be y is equal to p, and we have this parabola on the y-axis, so symmetry will be y-axis here, and you know that on the y-axis x is zero. Now class, next figure we have here about the ellipse. Ellipse क्या होता है वो हम discuss करेंगे. पहले ellipse देखेंगे हमारे real life में क्या ellipse figure available है. Yes, statuary hall in the US Capitol building is elliptic, totally elliptic.
and it was in this room that John Quincy Adams, while a member of the House of Representatives, discovered the acoustical phenomena. He situated his desk at a focal point of the elliptical ceiling easily, right? So कुछ जो लोग मैथमेटिक्स टर्म में बिलीव करते हैं वो फॉर्मेशन भी उसी के अकॉर्डिंग करते हैं. इवन उसने डेस्क भी अपना बिल्कुल उसी फोकस पॉइंट पे रखा हुआ है. तो चलो जानते हैं यहाँ पर फोकल पॉइंट क्या है एलिप्स का. सो दिस इज द फिगर ऑफ एलिप्स एंड इट इज व्हाट द सेट ऑफ ऑल पॉइंट्स इन द प्लेन एंड द सम ऑफ हूज डिस्टेंस फ्रॉम द टू फिक्स्ड पॉइंट कॉल्ड द फोकी एंड इज अ कॉन्स्टेंट. फोकी क्या होता है, फोकी को उसका प्लूरल वर्ड है फोकस and it is pronounced as a foci, okay? तो जैसे कि parabola में हमारे पास केवल एक ही focus था, लेकिन अगर वहाँ पर इसको हम उस parabola को complete एक पूरा उसको form कर दें, इसको join कर दें दोनों end को, तो हमारे पास आप देखेंगे ellipse figure बन रही है, और इस ellipse figure के अंदर हमारे पास दो focus होंगे, एक left side होगा और एक right side होगा. So दोनों focal point, दोनों focus point का एक particular fixed point से कुछ distance होगा. Right, that distance which we are talking about here, it is what it is the sum of whose distance from the two fixed point, which is called foci. यहाँ पर जो दो fixed point हैं वो क्या हैं? Focus F1 and F2, right? So in this case, if I will talk about the ellipse क्या होता है? It is the set of all points in a plane, and here sum of whose distance from the two fixed point in the plane is constant, and fixed point are known as foci. एक को हम F1 बोल रहे हैं, एक को बोल रहे हैं हम F2. And here constant length will be known as length of major axis. वो भी हम डिस्कस करते हैं आगे. So now the point is, as जैसे कि हमने पीछे पढ़ा था कि जो focus है ellipse parabola का क्यों important है, इसी तरह से हम यहाँ पर discuss करते हैं कि फोकी जो है एलिप्स की, व्हाई इट्स इंपॉर्टेंट. द एलिप्स हैज एन इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी दैट इज यूज्ड इन द रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट एंड साउंड वेव्स. एनी लाइट और सिग्नल दैट स्टार्ट्स एट वन फोकस विल बी रिफ्लेक्टेड टू द अदर फोकस. दिस प्रिंसिपल इज यूज्ड इन लिथोट्रिप्सी एंड अ मेडिकल प्रोसीजर फॉर ट्रीटिंग किडनी स्टोन्स. एंड द पेशेंट इज प्लेस्ड इन अ एलिप्टिकल टैंक ऑफ वाटर विद द किडनी स्टोन एट वन फोकस एंड हाई एनर्जी शॉक वेव्स जनरेटेड एट द other focus are concentrated on the stone which is pulverizing it. Okay, so real life mein ellipse ka, ab dekho hamare health sector ke andar kitna bada role hai ellipse ka, right? So jitne bhi figures hai uska hum thoda sa real life use bhi thoda sa dekh rahe hain yahan par, so that you will understand what is the use of conic section in our real life. So next point is, why are the foci of the ellipse important? It is also given us by the St. Paul Cathedral in London. If a person whisper near one focus, he can be heard at the other focus, right? Although he cannot be heard at many places in between, right? So now let's talk about the general rules. X and Y are both squared. Equation always equal is equal to 1. An equation is always plus a square is always the biggest denominator, and c square is equal to a square minus b square. Yahan par kuch general rule hai, let's ko solve karte hue jo hum use karenge. C is the distance from the center to each foci on the major axis, and here center is in the middle of the two vertex and the two vertex and the two foci. जनरल रूल्स में सबसे पहले आता है जो ए और बी है वो जानना जरूरी है, वो क्या होता है. ए इज द डिस्टेंस फ्रॉम द सेंटर टू ईच वर्टेक्स ऑन द मेजर एक्सिस, वेयर एज बी इज द डिस्टेंस फ्रॉम द सेंटर टू ईच वर्टेक्स ऑन द माइनर एक्सिस. मेजर एक्सिस हैज अ लेंथ ऑफ 2a, वेयर एज माइनर एक्सिस हैज अ लेंथ ऑफ 2b. एसेंट्रिसिटी, राइट, विच इज नोन एज ई, इज इक्वल टू सी बाय ए. द क्लोजर ई गेट्स टू 1, द क्लोजर इट इज टू बी बीइंग सर्कुलर. स्टैंडर्डाइज फॉर्म जो एलिप्स का होता है सेंटर के साथ वो क्या है, एक्स स्क्वायर अपॉन ए स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर अपॉन बी स्क्वायर विच इज इक्वल टू 1. दिस इज द स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ एन एलिप्स वेयर सेंटर इज
0, 0. Let's talk about now this ellipse, which you can see here. The ellipse with a center at 0, 0 with the horizontal axis has some following characteristic. Vertex, as you can see here, this ellipse touches both side x-axis, right? So here vertex will be, यहाँ पर horizontal axis में बना हुआ है हमारा ellipse जिसका center क्या है 0, 0, और इस case में vertex होगा ±1, 0, plus minus थोड़ा सा ऊपर चला गया है. And co-vertex will be here 0, ±b. Co-vertex मतलब obvious ही बात है, दो point ऐसे भी हैं जो हमारे y axis पे touch कर रहे हैं, right? And foci will be here c, 0, okay? क्योंकि जैसा कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पर दो foci हैं, right? तो इसको हम लिखेंगे ±c, 0. बाकी सब आपको मैं क्वेश्चन से समझाऊंगी. अब बात करते हैं वर्टिकल एक्सिस पर. अगर हमारा एलिप्स वर्टिकल एक्सिस पर है विद द सेंटर 0, 0, उस केस में हमारी जो स्टैंडर्ड इक्वेशन होगी विद द वर्टिकल एक्सिस, इट विल बी x² / b² + y² / a² = 1. एंड हेयर कैरेक्टरिस्टिक विल बी, वर्टेक्स विल बी इन दिस केस, क्योंकि हमारा जो एलिप्स है, अब आप देखेंगे जो एलिप्स बन रहा है यहाँ पर, ये जो एलिप्स है वो वर्टिकल एक्सिस में बन रहा है, राइट? और वर्टिकल एक्सिस में बनने के बाद आप एक चीज नोटिस कीजिए, यहाँ पर जो उसके वर्टेक्स होंगे, ये जो पॉइंट है जो मैं हाईलाइट कर रही हूँ, इट विल बी एज इट इज ऑन द वाई एक्सिस, सो हेयर वर्टेक्स विल बी 0, ±a. क्यों? क्योंकि ऊपर भी है पॉइंट और नीचे भी है, सो हमें यहाँ पर एक ही बार में शो करना है उसको एज अ 0, ±a. एंड को वर्टेक्स विल बी एज इट ऑल्सो टचेज हेयर एक्स एक्सिस, सो को वर्टेक्स विल बी इन दिस केस ±b, 0. इफ आई विल टॉक अबाउट द फोकाय, इस जो आपकी एलिप्स है यहाँ पर, इसमें देखिए दो ऑब्वियस बात है, मैंने आपको बताया पहले कि एलिप्स के अंदर दो फोकाय होते हैं F1 and F2. सो हेयर फोकाय विल बी 0, ±c एज इट इज ऑन द वर्टिकल एक्सिस. वर्टिकल मीन्स वाई एक्सिस. Now next figure we have here of hyperbola. Hyperbola क्या होता है? It is the set of all points in a plane, the difference of whose distances from two fixed points in the plane is a constant, and where fixed points are called foci. Right? वो हम figure में समझेंगे, लेकिन अभी थोड़ा सा real life में देखते हैं कि हमारे पास यहाँ पर hyperbola कैसे use हो रहा है. So the huge chimney of a nuclear power plant has the shape of a hyperboloid, as does the architecture of the Lames S. McDonnell Planetarium of the St. Louis Science Center, right? So this nuclear power has a shape of hyperboloid. ये सब मैं आपको पिक्चर इसलिए दिखा रही हूँ ताकि आपको थोड़ा सा ये आइडिया हो कि मैथमेटिक्स जो है वो रियल लाइफ में इसका बहुत इम्पोर्टेंट रोल है, स्पेशली कॉनिक सेक्शन. तो ये फिगर्स जानना बहुत जरूरी है आपके लिए. लेट्स टॉक अबाउट द हाइपरबोला. एज आई टोल्ड यू, हाइपरबोला क्या होता है? जो एलिप्स है उसको अगर हम ब्रेक कर दें, उल्टा कर दें, तो एलिप्स देखेंगे क्या हो रहा है, ब्रेक हो रहा है. लेफ्ट साइड और राइट साइड दोनों साइड ओपन हो रहा है, राइट? सो हियर द सेट ऑफ ऑल पॉइंट्स इन द प्लेन, द सेट ऑफ ऑल पॉइंट्स इन द प्लेन, द डिफरेंस ऑफ हूज डिस्टेंसेस फ्रॉम द टू फिक्स्ड पॉइंट. टू फिक्स्ड पॉइंट हमारे पास ये हैं, एक F1 है और एक F2 है, इसको फोकाय बोलते हैं. टू फिक्स्ड पॉइंट ऑलवेज नोन एज फोकाय, व्हिच इज रिमेन्स कॉन्स्टेंट, एंड हियर फोकाय विल बी ±c, 0. So, a sonic boom, थोड़ा सा मैं एक्स्ट्रा आपको इन्फॉर्मेशन दे रही हूँ रिगार्डिंग ऑल दिस फिगर्स, हालांकि इतना डीप में नहीं जाना, बट यू शुड हैव ऑल द इन्फॉर्मेशन रिलेटेड टू ऑल दिस मैथमेटिकल फिगर. सो अ सोनिक बूम शॉक वेव हैज द शेप ऑफ अ कॉन एंड इट इंटरसेक्ट द ग्राउंड इन पार्ट ऑफ अ हाइपरबोला. इट हिट्स एवरी पॉइंट ऑन दिस कर्व एट द सेम टाइम, so that people in different places along the curve on the ground hear it at the same time. Because the airplane is moving forward, the hyperbolic curve moves forward and eventually the boom can be heard by everyone in its path, right? So this is what, this is sonic boom shock wave.
अब बात करते हैं जो कि आपके सिलेबस में है हमारे पास जनरल रूल्स। जनरल रूल्स के अंदर हाइपरबोला में आएंगे क्या, एक्स और वाई दोनों स्क्वायर्ड होंगे यहाँ पर, और यहाँ पर भी इक्वेशन हमारी वन के इक्वल होगी, लेकिन इक्वेशन के बीच में माइनस का साइन होगा। ए स्क्वायर इज ऑलवेज द फर्स्ट डिनोमिनेटर एंड सी स्क्वायर विल बी हेयर ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर। एलिप्स में क्या होता था, बीच में माइनस का साइन आता था ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर, लेकिन हाइपरबोला के अंदर क्या होगा, ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर होगा। एंड हियर सी इज द डिस्टेंस फ्रॉम द सेंटर टू ईच फोकस ऑन द मेजर एक्सिस, एंड हियर ए इज द डिस्टेंस फ्रॉम द सेंटर टू ईच वर्टेक्स ऑन द मेजर एक्सिस। नाउ लेट्स टॉक अबाउट द जनरल रूल्स। हियर बी इज द डिस्टेंस फ्रॉम द सेंटर टू ईच मिड पॉइंट ऑफ द रेक्टेंगल यूज टू ड्रॉ द एसिम्प्टोट। एसिम्प्टोट थोड़ा सा हायर पार्ट हो जाता है, हाई लेवल में आता है एसिम्प्टोट, राइट। सो दिस डिस्टेंस रन्स परपेंडिकुलर टू द डिस्टेंस ए, लेकिन आपको यहाँ पर ये जानना जरूरी है जो मेजर एक्सिस बन रहा है उसकी लेंथ क्या है। जनरली वो एग्जाम से पूछा जाता है लेंथ ऑफ मेजर एक्सिस इज 2a एंड एसेंट्रिसिटी विल बी हेयर ई इज इक्वल टू सी बाय ए, and the closer e gets to 1, the closer it is to be being circular. If x square is first, then the hyperbola is horizontal. If y square is first, then the hyperbola is vertical. ये basic points हैं, ये आपको books में नहीं मिलेंगे, slides के अंदर मैंने separately डाले हुए हैं। जो x square है, अगर हमारा x square first है, first term पर है, जैसे कि x square upon 4 plus y square upon 9 is equal to 1, एक्स स्क्वायर अपॉन फोर माइनस वाई स्क्वायर अपॉन नाइन इक्वल टू वन दिया गया है, इस तरह की इक्वेशन दी गई है, तो एक्स स्क्वायर पहले नंबर पे आ रहा है यहाँ पर, तो ये जो हाइपरबोला है ये हमारा बना हुआ है हॉरिजॉन्टल पर, ठीक है। और अगर वाई स्क्वायर पहले आ रहा है, इट मींस हाइपरबोला वी हैव ऑन द वर्टिकल वर्टिकल एक्सिस, दैट यू हैव टू कीप इन योर माइंड। नाउ दीज आर सम बेसिक रूल्स दैट यू हैव टू फॉलो। द सेंटर इज इन द मिडल ऑफ द टू वर्टेक्स। आपको पता है जैसे कि मैंने बोला क्या, एलिप्स को हम ब्रेक कर देते हैं तो क्या होता है, लेफ्ट साइड और राइट साइड दोनों तरफ खुल जाता है, तो बीच में क्या है, सेंटर इज व्हाट, वर्टेक्स, राइट। सो द सेंटर इज इन द मिडल ऑफ द टू वर्टेक्स, जो हमारा हाइपरबोला है उसके जो दो वर्टेक्स के बीच में है वो है सेंटर, और इसके इसके पास क्या है, दो वर्टेक्स होंगे और दो ही फोके होंगे। एंड द वर्टेक्स एंड द कर्वर्टेक्स आर यूज्ड टू ड्रॉ द रेक्टेंगल्स दैट फॉर्म द एसिम्प्टोट। एसिम्प्टोट पर हम नहीं जाएंगे। So here you can see a basketball court where both the keys and three points line are hyperbolas. आप जैसे कि notice कर सकते हैं जो basketball court होता है वो उसके जो दोनों हमारे corner आप देखेंगे वो बने होंगे hyperbola format के अंदर, right? So this ball, this court where both the keys and three point lines are hyperbola. And this is the standard form of the hyperbola, x square upon a square minus y square upon b square is equal to 1. And here center will be 0, 0 with the horizontal axis. ये चीज़ ध्यान रखिएगा, जो अगर first point, first हमारा part अगर x square है, it means hyperbola we have on the horizontal axis. अगर हमारे पास यहाँ पर y square है, it means our hyperbola we have on the vertical axis. बच्चे यहाँ पर अक्सर इस जगह गलती करते हैं। अब बात करते हैं कि इसकी प्रॉपर्टीज के बारे में। अगर हाइपरबोला जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर, ऑब्वियसली बात है इसके पास जैसे कि मैंने बताया दो वर्टेक्स होंगे और दो ही फोके होंगे, और बीच में क्या है, सेंटर है, राइट। सो वर्टेक्स विल बी इन दिस केस एज इट इज ऑन द हॉरिजॉन्टल एक्सिस, सो वर्टेक्स विल बी इन दिस केस प्लस माइनस 1, 0। फोके डिपेंड ऑलवेज ऑन द वर्टेक्स, दैट यू हैव टू कीप इन योर माइंड, राइट। सो फोके विल बी हियर प्लस माइनस 1, 0। अब बात करते हैं अगर हमारा हाइपरबोला है वर्टिकल एक्सिस पर, जैसे कि मैंने आपको बताया स्टार्ट होगा वाई स्क्वायर से, वो तो इक्वेशन क्या हो जाएगी, वाई स्क्वायर अपॉन ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर अपॉन बी स्क्वायर इज इक्वल टू 1। सो इन दिस केस प्रॉपर्टीज विल बी वर्टेक्स इन दिस केस 0, प्लस माइनस ए, एंड फोके विल बी इन दिस केस 0, प्लस माइनस सी। सो यहाँ पर मैंने एक वर्ड यूज किया है एसेंट्रिसिटी, राइट। एसेंट्रिसिटी इन कॉनिक सेक्शन इज एग्जैक्टली व्हाट दैट यू शुड यू कैन अंडरस्टैंड बाय दिस पिक्चर। कॉनिक सेक्शंस आर एग्जैक्टली दोज कर्व्स दैट फॉर अ पॉइंट एफ मींस फोकस अलाइन एल नॉट कंटेनिंग एफ एंड अ नॉन नेगेटिव नंबर ई आर द लोकस ऑफ पॉइंट्स हुज डिस्टेंस टू एफ इक्वल्स एट ई टाइम, राइट।
e times their distance to l, which is called here जो f है उसको focus बोलते हैं और जो l है उसको directricity और e बोलेंगे उसको e को बोलेंगे हम eccentricity. तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं जिसका जो distance होगा whose distance to f equals e times their distance to l, right? अगर यहाँ पर सिंपल लैंग्वेज में बात की जाए सेंट्रिसिटी के बारे में, सो एसेंट्रिसिटी जो है वो डिफाइन करती है किसी भी पैराबोला को या फिर एलिप्स को या हाइपरबोला को एक्चुअली में वो कितना वेरी करते हैं फ्रॉम बीइंग सर्कुलर, राइट? फ्रॉम बीइंग सर्कुलर हाउ मच इट वेरीज इट गिव्स बाय द एसेंट्रिसिटी. सो अ सर्कल हैज एन एसेंट्रिसिटी इक्वल टू जीरो, right? So the eccentricity shows you how uncircular the given curve is, and bigger eccentricity are less curved. यहाँ पर eccentricity ये बताता है कि कितना उसका वो मतलब जो भी फिगर है हमारी conic वो कितनी सर्कुलर में आएगी, कितना वेरी करेगा. जैसे सर्कुलर के जैसे सर्कल है, ठीक है, सर्कल कंप्लीट है उसका, उसका ऐसा नहीं है कि कहीं से वो छोटा है बड़ा है, कुछ ऐसा वेरी नहीं करता वहाँ पे कोई भी डायमेंशन. तो उस केस में सेंट्रिसिटी क्या होती है, जीरो होती है. वहां पर हम सेंट्रिसिटी नहीं कैलकुलेट भी नहीं करते हैं. लेकिन अगर पैराबोला की बात की जाए तो पैराबोला में वो जो कर्व बन रहा है वो सर्कुलर फॉर्म में नहीं है, तो वो कितना वेरी कर रहा है सर्कुलर होने के लिए, राइट? तो ये हम फाइंड आउट करते हैं by eccentricity. अगर eccentricity zero है इसका मतलब we obtain a circle. अगर eccentricity हमारी less than one है it means we obtain ellipse. तो ये सब चीजें हमें ये बताती हैं. अगर eccentricity find out करने का कुछ हमारे पास formulas भी हैं figure by figure. So ये आपको जानना जरूरी है कि eccentricity zero है it means हमें circle figure मिलेगी. अगर हमारी eccentricity की value less than one आती है it means we got ellipse. Right? If eccentricity is equal to 1, it means we obtain a parabola. If eccentricity is greater than 1, it means we obtain a hyperbola. Agar eccentricity ki value aati hi nahi hai, infinity aati hai, it means we obtain a line. So basically eccentricity is often represented as a letter, right? That you have to keep in mind. You don't be confused with this letter E. They are totally different, right? So for a circle, value of eccentricity, as I told you, will be what? Zero. And for the ellipse, value of eccentricity will be, it is a, and it will be equal to the under root a square minus b square upon a. And for the parabola, as I told you, eccentricity will be one. And for the hyperbola, it will be under root a square plus b square upon a. Agar yahan par hum chote se formula ki baat kar rahe hain, to ellipse ke liye ho jayega formula c upon a. और हाइपरबोला के लिए भी सेम फॉर्मूला होगा c by a, लेकिन दोनों केसेस के अंदर यहाँ पर c की वैल्यू जो होगी वो डिफरेंट होगी. ओके, सो दैट इज ऑल अबाउट द एसेंट्रिसिटी. आई होप कॉन्सेप्ट इज क्लियर टू एवरीवन.